Hello guys, welcome to Basic UPSC Concepts. Let's discuss the East Asia Summit. But before moving on, we should have a basic idea about the Regional Comprehensive Economic Partnership means RCEP. अगर आपने RCEP को समझ लिया तो ईस्ट एशिया समिट इजी है. सो RCEP में 15 मेंबर कंट्रीज हैं विच आर 10 एशियन कंट्रीज एंड 5 other countries. 10 Asian countries include CLMV, Cambodia, Laos, Myanmar, Vietnam, Philippines, Brunei, Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand, and other 5 countries are neighborhood countries है. बाकी की 5 countries Australia, New Zealand, Japan, South Korea, and China. These are the 15 member countries of the RCEP. And RCEP का मोटिव है कि to promote the free trade एंड रिड्यूस दी ट्रेड बैरियर्स. मतलब ये एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है आरसीईपी. मतलब ये हमने पहले भी डिस्कस किया है. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द ईस्ट एशिया समिट. ये ईस्ट एशिया समिट है जो 2019 नवंबर में बैंकॉक में हो गई थी. दिस इज द 14th ईस्ट एशिया समिट. द इनॉग्रल सेशन ऑफ द ईस्ट एशिया समिट was held in the Kuala Lumpur on the 14th December 2005. And the most interesting thing about the East Asia Summit is कि 58% of the global GDP इन कंट्रीज में है. ईस्ट एशिया कंट्रीज का ये अकाउंट्स करती है. एंड 54% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन इन्हीं ईस्ट एशिया कंट्रीज में से बिलोंग करता है वर्ल्ड का. सो ईस्ट एशिया कंट्रीज में ये 18 मेंबर कंट्रीज है जो आरसीईपी में अगर आप इंडिया, यूएस एंड रूस को डाल देंगे तो ईस्ट एशिया समिट हो जाएगा. सो दीज आर दी 18th countries of the RCEP, which are 10 ASEAN, means CLMV, Cambodia, Laos, Myanmar, Vietnam, Philippines, Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand, Myanmar. 5 others means New Zealand, Australia, साउथ कोरिया, जापान एंड चाइना. ये हुआ आरसीईपी ग्रुपिंग. अब इसमें अगर हम 3 और डाल दें मतलब इंडिया, रूस एंड यूएस, तो ये हो जाएगी ईस्ट एशिया समिट जिसकी 18th मेंबर कंट्रीज है. ईस्ट एशिया समिट इज ए लीडर बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है टू डिस्कस द पॉलिटिकल सिक्योरिटी एंड इकोनॉमिक चैलेंजेस फेसिंग द इंडो पैसिफिक एंड रीजनल कोऑपरेशन को भी इस रीजन में ये बढ़ावा देता है. तो यही है ईस्ट एशिया समिट. आई होप कि आपको समझ में आया होगा and you like the video. Thanks for watching our video. See you in the next lecture.